मोहब्बत का ताज, जहीर और नूरजहां की कथा। सुबह की कोमल खामोशी में शाही जंगल की प्राचीन शाखाएं सरसराईं। सुनहरी धूप की किरणें धुंध को चीरती हुई जमीन पर देवत्व का प्रकाश फैला रही थीं। उन किरणों के बीच घने वृक्षों की छाया में एक आकृति निर्विकार खड़ी थी। राजकुमार जहीर। उसकी पन्ना सी हरी पोशाक पर सोने की कढ़ाई थी और सीने पर बना शेर का निशान धूप में हल्की चमक से जगमगा रहा था। लंबे भूरे बाल हवा में लहरा रहे थे और उसकी गंभीर आंखें क्षितिज को देख रही थीं। एक शिकारी की जागरूकता और एक भावी सम्राट का बोझ उनमें झलकता था। एक हाथ तलवार के शेरनुमा म्यान पर था, जो केवल युद्ध नहीं, एक प्रतिज्ञा का प्रतीक थी। स्मृतियां पतझड़ के पत्तों की तरह उसके मन में तैरने लगीं। राजकीय पुस्तकालय में टिमटिमाती मोमबत्ती की रोशनी, जिनके बीच दीवारों पर मुगल काल की नायाब कलमकारी छाई थी। अकेले बैठा जहीर प्राचीन ग्रंथों और भूले बिसरे प्रेम पत्रों के बीच एक खत को थामे था। उसकी उंगलियों में कांपता वह पत्र, जिसका सुनहरा मुहर कभी टूट चुकी थी, लेकिन जिसके शब्द उसके दिल में आज भी मंत्र की तरह जीवित थे। हमेशा तुम्हारी, नूरजहां। लिखावट नाजुक थी, मगर हर हरफ में एक गहरी तड़प थी। जहीर की आंखें आंसुओं से नहीं, बल्कि कर्तव्य के नीचे दबे प्रेम से भीग चुकी थीं। मध्याह्न के तपते सूरज के नीचे जहीर अपने पूर्वजों के संगमरमर के सिंहासन कक्ष में खड़ा था। ऊंचे गुंबदों में सोने की रोशनी नाच रही थी और खंभों पर बीते सम्राटों की कहानियां उकेरी हुई थीं। जहीर सम्राट पिता के समक्ष घुटनों पर था, चेहरा शांत लेकिन आत्मा आंदोलित। पर्दे के पीछे से वजीर जाफर की मुस्कान झांक रही थी, एक ऐसी मुस्कान जिसमें सत्ता की लिप्सा और धोखे की बू थी। दरबार में फुसफुसाहटें थीं, प्रेम की, विद्रोह की, निर्णयों की जो अभी आए नहीं थे। समय की सांसें तेज थीं, लेकिन जहीर स्थिर, जैसे तूफान की आंख। मगर आधी रात की चुप्पी में, बगीचे की चांदनी में, जहीर का तूफान नरम हुआ। संगमरमर की झील के किनारे, जिसमें तारे प्रतिबिंबित हो रहे थे, नूरजहां उसके साथ चल रही थी। उसकी चांदी और हरे रंग की चादर हवा में चांदनी की तरह उड़ रही थी। चमेली की खुशबू फिजा में घुली थी। क्या प्रेम ताज से बच पाएगा? उसने धीमे से पूछा। जहीर ने उसका हाथ थामते हुए जवाब दिया, अगर दुनिया जल भी जाए तो भी। मगर नियति क्रूर और नाटकीय आंधी के पंखों पर आई। बारिश दीवारों से टकरा रही थी जब जहीर अपनी मां की कोठरी में घुसा। पहरेदारों ने नूरजहां को बेड़ियों में जकड़ रखा था। उसकी आंखें जहीर से मिलीं, न आंसू, न गुहार, बस विश्वास। उसकी मां सामने आई, बिजली की चमक में चेहरा भविष्यवाणी सा तेज। तू सिर्फ एक पुरुष नहीं है, तू एक सम्राट है। हवा ने जहीर के साथ चिल्लाया। युद्ध उस चीख का उत्तर बना। काले आसमान के नीचे युद्ध शिविर गरज रहा था। कीचड़ में बारिश और लहू एक हो गए थे। मशालें जल रही थीं, ध्वज गरज रहे थे। जहीर आग के सामने खड़ा था। पन्ना हरा युद्ध कवच उसके शरीर से चिपका था और तलवार आकाश की ओर उठी हुई। उसके पीछे सैकड़ों सैनिक उसके नाम की गूंज लगा रहे थे। एक राजकुमार नहीं, एक तूफान बन चुका सम्राट। उसके लिए, सत्य के लिए। उसकी गर्जना बिजली को भी चौंका गई। उधर महल के तहखाने में नूरजहां चुपचाप बैठी थी। बेड़ियां उसकी कलाइयों में थीं, मगर आत्मा आजाद थी। उसकी हथेली में रेशम का एक छोटा टुकड़ा था, जिसमें जहीर का नाम खड़ा था, हर धागा इंतजार से भीगा हुआ। तभी वजीर जाफर एक परछाई की तरह आया और झर बोला, वो तुम्हारे लिए नहीं लौटेगा। नूरजहां ने कुछ नहीं कहा। उसकी खामोशी डर से कहीं अधिक तीव्र थी। जब तूफान सिंहासन कक्ष में दाखिल हुआ तो उसके पांवों तले जमीन कांप उठी। रक्त से सना जहीर अपनी तलवार को खींचे वजीर के गिरते शरीर के सामने खड़ा था। दरबारी सहम गए, सेवक थम गए। उसके सीने पर शेर का निशान जल उठा जब उसने तलवार उठाकर कहा, अब झूठ नहीं राज करेगा, सत्य को अब ताज पहनाया जाएगा। फिर आया नया सवेरा, उजाले से नहीं बल्कि मरहम से। जैसे ही चमेली के बगीचे में सूरज की पहली किरणें पड़ी, नूरजहां दौड़कर जहीर की बाहों में समा गई। जहीर घुटनों पर आ गया, न एक राजकुमार की तरह, न एक योद्धा की तरह, बस उस इंसान की तरह जिसे नूर ने हमेशा चाहा था। माफ कर दो उस राजकुमार को जो तुम्हारे बिना मुस्कुराना भूल गया था, उसने कहा। नूर ने उसे गले लगा लिया। चारों ओर फूल फिर से खिलने लगे। साम्राज्य ने उनका राज्याभिषेक देखा।
सोने की तुरहियां बजीं और सफेद कबूतर संगमरमर की सीढ़ियों के ऊपर उड़ने लगे। जहीर ने सिंहासन संभाला, अब सम्राट बनकर, सीने पर चमकता शेर का प्रतीक तेजतर। नूरजहां हरे और सोने में लिपटी सूर्य जैसी मुस्कान लिए उसके साथ खड़ी थी। पूरा दरबार नतमस्तक था और जहीर ने अपने लोगों से कहा, भूमि का नहीं, दिलों का सम्राट बनकर, प्रेम कमजोरी नहीं है, यही वह अग्नि है जिसने इस साम्राज्य की नींव रखी है। और यूं मुगल राजकुमार की आखिरी प्रतिज्ञा कभी टूटी नहीं। वो कथा बन गई, वो दास्तान बन गई, वो इतिहास नहीं, अमर प्रेम बन गया।